अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम करती हूँ आपके अपने ही यूट्यूब चैनल हाउसवाइफ वुमेन टेक्नीशियन पर। आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे और अल्लाह के फजल से अच्छे अच्छे कामों में मसरूफ़ होंगे। तो व्यूअर्स, आपको पता है मैंने पहले भी अपनी 2-3 वीडियो अपलोड की हैं। तो मैं जब भी अपने घर में कोई छोटा मोटा टेक्निकल काम करती हूँ या कोई छोटा मोटा टेक्निकल चीज़ों में छोटे छोटे फॉल्ट आ जाते हैं, तो जब मैं करती हूँ तो फिर मैं आप व्यूअर्स के साथ शेयर ज़रूर करती हूँ। तो आज का जो टॉपिक है वो भी फ्रिज पे है। तो फ्रिज में मतलब कि आप जिस फ्रेम पे आपने अपना फ्रिज रखा होता है उस फ्रेम से पानी लीक होना, यानी कि जिस फर्श पे आपका फ्रिज पड़ा होता है उस फर्श पे आपके फ्रेम से पानी लीक होना। जैसे कि ये देख रहे हैं कि ये मेरी फ्रिज है और इसका ये फ्रेम है, तो इस फ्रेम से जो पानी है ना वो लीक हो रहा है। तो मैं आप जानना चाहते होंगे कि ये पानी क्यों आ रहा है नीचे। सब लोगों की फ्रिजों के साथ तो ये मसला व्यूअर्स नहीं होगा, लेकिन कुछ ऐसे ख़वातीन ज़रूर होंगी जिनकी फ्रिज के साथ ये मसला, ये देख रहे हैं कि मेरा पानी यहाँ से लीक होता आ रहा है और ये नीचे फ़र्श पे भी पड़ रहा है। तो मैं आपको दिखाना चाहती हूँ कि ये देखें, ये बैग है इसकी, ये मेरे फ्रिज का बैग है। तो आप देखें यहाँ पे ये नीचे इसके कंप्रेसर लगा हुआ है, ये इसके ऊपर ये इसके 2 पाइप भी लगे हुए हैं। ये कैमरा आपको दिखाई दे रहा होगा, तो कैमरे में से आप देख रहे हैं। और ये ट्रे है इसकी, यहाँ से ऊपर से पानी इस ट्रे में आता है। तो उसके बाद जैसा कि आप दिख रहे होंगे कि ये देखें कि आप अंदर से आपको दिखाई दे रहा होगा कि इसके अंदर भी एक पाइप लगा हुआ है। ये देखें, जैसा कि ये पाइप है, ठीक है ना। तो जब ये पाइप है, इसके अंदर भी एक ट्रे है। जैसे ये ऊपर ये देखें, जैसे ये ट्रे बनी हुई है इस तरह इसके अंदर भी एक ट्रे है, ठीक है ना। तो ये पाइप उस ट्रे के साथ एक पिन लगी होती है। जैसे कि ये देखें, ये देखें, ये ठीक है, ये देखें, ये इसके अंदर इसे होल्ड करने के लिए पिन लगी, ये पाइप इसके अंदर होता है। लेकिन जब आप कहीं शिफ्टिंग करते हो या मतलब कि अपने घर अंदर से फ्रिज बाहर लाते हो या किसी एक घर से दूसरी जगह पे लेके जाते हो, तो उस वक्त ये मतलब कि इधर उधर करने में ये पाइप इस फ्रेम से निकल जाता है। जब ये पाइप इस फ्रेम से निकल जाता है तो इसका पानी जो है वो ट्रे में जाने के बजाय हमारा ये जो फ्रेम है इस पे गिरता है। तो फिर नीचे गिरता जैसे कि ये देख रहे होंगे, ये देखें पानी नीचे गिर रहा है और ये नीचे फर्श भी गंदा कर रहा है, ये फ्रेम भी गंदा हो रहा है। तो मेरे फ्रिज के साथ भी, मेरी फ्रिज अंदर पड़ा हुआ था तो वहाँ से मैंने उठाया, इसे बाहर निकाला। तो जब ये बाहर मैं लेके तब से इसे ये मसला हो रहा था। मुझे समझ ही नहीं आ रही थी इसे क्या मसला हो रहा है, ये पानी कहाँ से आ रहा है, क्यों लीक करता जा रहा है। ये फ़र्श भी मेरा नीचे से गंदा करता है, बच्चे जब यहाँ से गुज़रते हैं तो वो फ़र्श भी गंदा हो जाता है और पाँव भी गंदे होते हैं और नीचे भी अच्छा नहीं लग रहा कि फ्रेम भी सारा गंदा होता है, दाग भी पड़ जाता है फ़र्श पे। तो मैंने सोचा आज देखूँ इससे क्या मसला है, ये इस फ्रेम से पानी क्यों नीचे आ रहा है। तो जब मैंने देखा, जैसा कि आपको मैंने बताया कि वो मेरा जो पाइप है, ये देखें, मैं आपको ये भी दिखाऊँ, ये फ्रिज की फ्रंट साइड है, इसके नीचे ये देखें ये ट्रे लगी हुई है, ये देखें। और ये मेरी ट्रे जो है ना बिल्कुल ख़ाली है, ये देखें, इसमें कोई पानी नहीं है, कुछ नहीं है, बिल्कुल ख़ाली है ये। यानी कि वो जो पाइप है वो पानी सारा बाहर गिराता है, इसके अंदर नहीं गिराता, क्योंकि इसके अंदर जो उसे होल्ड करने वाली पिन उस पाइप को लगी हुई है, उस पिन से वो पाइप निकल गया है। तो इसलिए ये इस ट्रे में आने की बजाय वो पानी नीचे गिरता है। तो अब मैं उस पाइप के अंदर उसको कर दूँगी उस अपने पाइप को, तो वो पानी इसमें गिरेगा। तो व्यूअर्स, आपको बताने का मकसद ये होता है कि बहुत सारी ख़वातीन ऐसी होती हैं जिनके साथ ये प्रॉब्लम हो जाती हैं, उन्हें पता नहीं चलता, तो वो पानी वहाँ से गिरता रहता है, फ़र्श भी गंदा करता है और वो ज़हनी तौर पे परेशान भी रहती हैं, क्योंकि घर में गंद भी बन जाता है, अजीब सी फ्रिज के नीचे वो तह सी लग जाती है पानी के गिरने से। तो आपको बताने का मकसद ये सिर्फ ये होता है कि इतना देखिए छोटा सा काम है, उस पाइप को पकड़ के उस होल्ड में आपने लगाना है। जैसा कि ये देखें, मैं आपके सामने इस पाइप को पकड़ूंगी, लेकिन जब आपने व्यूअर्स से ये काम करना है तो अपनी फ्रिज ऑफ कर देनी है, ठीक है ना। ये देखें, ये मैंने पाइप पकड़ा और ये देखें, ये दिख रहा है आपको, ये देखें, ये मैंने उस होल्ड के अंदर लगा दिया, ठीक है ना। अब ये मेरी ट्रे है नीचे, ये देखें, अब ये ट्रे के अंदर चला गया है। तो जब मैं सके इसमें उससे ऊपर से पानी इस ट्रे में से उधर जाएगा तो अब वो पानी इस ट्रे में गिरेगा, तो अब पानी इसके नीचे नहीं गिरेगा। ये छोटा सा मसला है, तो इससे मुझे कितनी ज़्यादा वो प्रॉब्लम थी, मतलब कि अजीब सी टेंशन थी, कितनी गंदगी सी बनी है फ्रिज के नीचे। तो अब मुझे उसका पता चल गया। तो व्यूअर्स, इसलिए मैंने अपनी वीडियो अपलोड करती होती हूँ कि जब आप लोगों को नहीं पता चलता ये छोटे छोटे
छोटे मसले इतने बड़े नहीं होते, और फिर मतलब परेशानी रहती है घर में। तो आप खुद जब कर ले तो फिर आपको बहुत सारी खुशी होती है। और ये इसके ऊपर से पाइप आ रहे हैं, ये फ्रीज़र के पाइप हैं, और यहाँ पे इस ट्रे में गिरता है पहले पानी, ठीक है। इस ट्रे से बाद में फिर उस ट्रे, ये जो अंदर लगी है इस ट्रे में जाता है। फिर फ्रंट पे भी ये ट्रे होती है, आपको मैंने दिखाया तो उसमें। तो दूसरी बात व्यूअर्स आपको ये बताना चाहूँगी कि आपको पहले भी मैंने वीडियो अपलोड की है ना कि इसमें इसके अंदर पानी कैसे ब्लॉक हो जाता है। तो ये देखें, ये मेरी फ्रिज है, ठीक है ना। ये देखें, आपको पहले मैंने दिखाया था कि इसके अंदर जो है ये होल था, ये देखें होल आपको दिखाई दे रहा है, ये देखें। अब ये बिल्कुल खुश्क है, इसमें कोई मतलब कि कचरा नहीं है, कोई पानी नहीं है, कुछ भी नहीं है इसके अंदर ना, ये बिल्कुल साफ़ सुथरा है। तो वैसे आपको मैंने बताया था ना कि जब इसके अंदर आपका कचरा फंस जाता है तो ये बंद हो जाता है, फिर आपकी सारी फ्रिज जो है ना वो गंदी हो जाती है, और पानी बाहर निकलने की बजाय आपकी इस जगह से, ये देखें, ये आपकी सब्ज़ी वाली होती है, ये बॉक्स होता है सब्ज़ी वाला, तो इसमें पानी खरा होता है। तो यहाँ से ये सारी आपकी जो जगह है वो गीली रहती है, परेशान रहते हैं, फिर यहाँ से पानी होता है यहाँ आ जाता है। और दूसरी बात ये मैं बताना चाहती हूँ कि आपने बाज़ दफ़ा देखा होगा कि आपकी ये जो शेल्फ़ है, ये जो शेल्फ़ है ना, ये वाली जो शेल्फ़ है आपकी, तो कुछ लोगों की फ्रिजों में ना ये शेल्फ़ में बहुत जंग लग जाता है, उन्हें ये ख़राब हो जाती है, इन पे में से जंग लग जाता है बहुत ज़्यादा। तो आप वो जंग लगने की वजह ये होती है कि हम जब इसके ऊपर चीज़ें अपनी रखते हैं, तो पानी वगैरह या कुछ भी रख देते हैं इसके ऊपर, तो वो ये गीली हो जाती है, गीली होने से इन्हें जंग लग जाता है, ठीक है ना। तो ये देखें, मैंने इसके ऊपर इसी के साइज़ की, ये मेरे पास, ये देखें अगर आपको दिखाई दे रहा है, ये देखें प्लास्टिक की मोटी शीट है ये, तो मैंने इसको इसी साइज़ में काट के इसके ऊपर डाला हुआ है, ठीक है। तो मैं जब जो भी चीज़ें मैं अपनी इधर रखती हूँ तो वो इसके ऊपर जब मैं रखती हूँ शेल्फ़ पे, तो वो बिल्कुल शेल्फ़ मेरी गीली नहीं होती। तो जिससे ये मेरी जो नीचे ये शेल्फ़ है बिल्कुल अच्छी है, साफ़ सुथरी है, इसे कोई जंग नहीं लगा। और मुझे ये मेरे फ्रिज को 16 ईयर्स हो गए हैं, और ये इसकी जो शेल्फ़ हैं बिल्कुल साफ़ हैं, कोई जंग नहीं लगा हुआ, सब ठीक ठाक हैं। ऊपर से भी देखें, ये नीचे से भी, कि ये इनके 16 साल इस्तेमाल होने के बाद भी मेरी फ्रिज बिल्कुल साफ़ है, ये देखें। तो इसकी वजह सिर्फ ये है कि मैं बहुत केयर करती हूँ, बहुत एहतियात करती हूँ। तो मैं आपको बताना चाहती हूँ कि आप भी इस तरह प्लास्टिक की शीट काटें और अपनी फ्रिज की जो शेल्फ़ हैं तो उनके ऊपर आप ये डाल दें, ठीक है ना। तो जब शेल्फ़ के ऊपर ये डाल देंगे तो फिर आपकी शेल्फ़ गीली नहीं होगी। और एक और बात जो मैं आपको बताना चाहूँगी कि बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि जब हम अपना ये फ्रिज का डोर जो बंद कर देते हैं, तो जब हम इसको खोलते हैं यूँ करके, ये देखें, तो ये जो डोर है ये बहुत सारा चिपकता है साथ, यहाँ से ये बिल्कुल ऐसे लगती है चिपचिपाहट से, चिप करके खुलता है ना, चिपकता है यहाँ से। तो उसकी ये वजह होती है कि जब हमारे बच्चे छोटे होते हैं या बड़ों में से भी कोई ऐसा होता है जो बीच में पानी हम मीठा बना के रख देते हैं, पेप्सी रख देते हैं, जूस रख देते हैं, कुछ चॉकलेट रख देते हैं, कुछ भी ऐसी चीज़ें हम रखते हैं, तो जब वो हम रखते हैं तो वो इसके अंदर गिर जाती हैं। ये देखिए, इसकी रबट आपको नज़र आ रही है, ये इस रबट के अंदर, तो फिर वो बहता बहता नीचे चला जाता है। या इधर बच्चे हमारे जो छोटे बच्चे होते हैं ये हाथ लगा देते हैं, नीचे लगा देते हैं इसी तरह, तो इधर पानी बहता बहता यहाँ नीचे आ जाता है इधर तक। ये साइड, ये सारी साइड जो है वो फिर पानी से, मीठे पानी से ना वो चिपक जाता है यहाँ पे। तो जब हम वो फ्रिज खोलते हैं तो वो बहुत ज़्यादा चिपक के खुलता है, बहुत मसला हो जाता है। तो व्यूअर्स, आप अगर ऐसा हो जाता है तो आपने फ़ौरन इसको हल्का सा नीम गर्म पानी लेके टॉवल के साथ इसको अच्छे से साफ़ कर देना, क्योंकि अगर आप उसी तरह उस डोर को खोलते रहोगे तो उससे ये होगा कि आपका डोर जो खिंच के बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाएगा, उसकी रबट अंदर से लूज़ हो जाएगी और फिर आपका डोर अच्छे से बंद नहीं होगा। तो ये छोटी छोटी मेरी बातें होती हैं जो मैं आपसे जो है शेयर जब करती हूँ तो मुझे बहुत खुशी होती है कि देखें ये चीज़ें जब मुझे मतलब इन चीज़ों का मसला होता है, छोटे छोटे मसले होते हैं, मैं बहुत ज़्यादा टेंशन में चली जाती हूँ। तो व्यूअर्स, ये देखें, मैं अपना घर भी आपको साथ दिखा रही हूँ, मेरा छोटा सा घर है। तो ये बाहर का व्यू देखें आप, सामने मेरे कब्रिस्तान भी है घर के। पहले मैंने यहाँ ग्रीन नेट लगाया हुआ था, तो अब फिर मैंने बहुत टाइम के बाद यहाँ पे शीशे लगवाए थे, तो उससे मुझे बहुत वो आसानी हो गई है कि बाहर से मिट्टी, धूल और बारिश वगैरह जो वो नहीं आती। तो मुझे बहुत खुशी होती है कि जब मैं अपने घर की छोटी छोटी चीज़ें ठीक कर लेती हूँ तो फिर मैं अपनी वीडियो अपलोड करती हूँ कि ताकि आप लोगों के साथ भी वो मसला ना हो, ठीक है ना। तो इस तरह ये देख लें, इसका ये देखें, आगे से मैं दिखा दूँ, ये देखें मेरी ट्रे है ना। अब जो मेरा ये आपको नज़र आ रहा होगा, इसमें हल्का हल्का पानी आ गया है कि जैसे ही मैंने उसको पाइप को इसके अंदर लगाया तो जो मेरा पानी है उस फ्रिज का हल्का हल्का इसके अंदर आना शुरू हो गया। तो आई होप आपको मेरी वीडियो जो अच्छी लगती होगी। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब भी करें, क्योंकि आपको पता है कि अच्छी बात शेयर करना सदका जारिया
जारिया होती है, इसी तरह अच्छा काम दूसरों तक पहुंचाना, दूसरों को बताना, दूसरों तक शेयर करना भी सदका जारिया होता है। तो जो भी आप मेरी वीडियो देखते हैं इन्हें ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करें, अपने दोस्तों के साथ सब्सक्राइब किया करें, ताकि जब भी मैं अपनी कोई न्यू वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको पहुँचे। तो इंशाल्लाह मैं बहुत जल्द अपनी नई वीडियो अपलोड करूँगी जो वाशरूम के बेसन टैप पे होगी। आजकल मेरा टैप जो है वो लीक कर रहा है, तो वो इतना बड़ा मसला नहीं है, वो हम खुद ही सही कर सकते हैं। तो इसलिए वो भी एक ऐसा मसला है जो हर घर में होता है, अक्सर पानी के जो टैप है वो लीक करते रहते हैं, तो हमें पता ही नहीं चलता, फिर हमें काफ़ी अर्से तक हम छोड़ देते हैं, फिर टेक्नीशियन को बुलाते हैं। तो इसीलिए मैं ये वीडियो अपलोड करती होती हूँ कि ये चीज़ें ऐसी हैं जो आप खुद भी कर सकते हो, ख़वातीन ख़ासतौर पर खुद भी कर सकती हैं, क्योंकि बाद जिन ख़वातीन के मर्द घर में नहीं होते, ये शहर से बाहर होते हैं या दूसरे शहरों में जॉब के सिलसिले में होते हैं, या दूसरा कोरोना की वजह से माली हालात अच्छे नहीं हैं कि टेक्नीशियन को पैसे, आजकल ज़रा से काम के लिए किसी टेक्नीशियन को बुला लो तो वो इतने पैसे मांग लेता है और छोटे से मसले को बड़ा चढ़ा के इस तरह बयान करता है। तो इसलिए मैं आपको छोटी छोटी टिप्स बताती हूँ ताकि अपनी जब छोटी छोटी चीज़ें आप खुद सही करेगा वो बहुत सारा खुशी होती होगी। जैसे मैं जब ये चीज़ें सही कर लेती तो मुझे बहुत सारी खुशी होती है कि देखिए मैंने अपनी चीज़ें खुद ही सही कर ली हूँ, मैं अपनी चीज़ों को साफ़ सुथरा रखती हूँ, सही कर लेती हूँ, मैं किसी को टेक्नीशियन को नहीं बुलाती और फिर मुझे एक्सपीरियंस भी हो जाता है कि नेक्स्ट अगर मेरी कोई चीज़ ख़राब होगी तो इसे मैंने कैसे सही करना है। तो ये चीज़ें जो व्यूअर्स मैं आपको बताती हूँ तो इंशाल्लाह आपको फ़ायदा देंगी, और बहुत सारी ख़वातीन जिन्हें नहीं पता होता उन्हें भी पता चल जाएगा कि ये इतने बड़े मसले नहीं होते और आप ख़वातीन कर सकती हो। ये ना सोचे कि हम ये नहीं कर सकते, आप जब इरादा करते हो ना हम ये काम करना है, हमने अपने काम खुद करने हैं, हमने हर चीज़ को सीखना है, तो आप कर सकते हो। तो व्यूअर्स आप अपना बहुत सारा ख्याल रखना और दुआओं में मुझे याद रखना, और मेरी नेक्स्ट वीडियो आने तक अल्लाह हाफ़िज़।